ये आज आई थी हमारे पास इको स्पोर्ट, जो कि चिक चिक कर रही थी यहाँ से। तो ये गया था दूसरे मैकेनिक के पास, उसने इसको बोला था इसका हेड उठाना पड़ेगा। तो हमने इसका क्या सोल्यूशन निकाला वो भी दिखाएंगे आपको। यह है इसका इंजेक्टर जो कि लीक कर रहा था। हमने इस पर टेफ्लॉन लगा के वापस से फिक्स कर दिया। अब स्टार्ट करेंगे। ये देख सकते हैं आप, कोई चिक चिक नहीं हो रही है अब। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।